डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा अवैस, असगर व असगर खान। अवैस बेटा आप रेडी हैं तो आ जाए। शाबाश शाबाश। यार इसकी ना जिल्द भी करवाएं आपकी वो इस तरह से नहीं होनी चाहिए, उनकी जो है वो जिल्द हो जाए। अच्छा बेटा दूसरा टेस्ट है आपका भी। एक मैंने क्वेश्चन आपसे करना है, मुझे बता दें माउस किसने इन्वेंट किया है? माउस और कब? 1964 में डॉगलस सिंगल बर्ड है। डॉगलस सिंगल बर्ड। ठीक है शाबाश। बैठे आप यहाँ पे। ठीक है जी, आप फरमाएं देखते हैं वैस असगर हमें क्या स्कोर देता है। पिछली दफ़ा वैस असगर का स्कोर था 44। आवाज इसकी चलिए चलिए बेटा मुकम्मल करेंगे। तो ये तो होने की कोशिश कर रहे हैं जुर्माना पर। आ गया यार, जूम ना करें, जूम आउट ही कर दें उसे। सर जी आ गया रिजल्ट। अच्छा जी क्या है जी? 41। शाबाश।